स्वराज्य प्रतिष्ठान शिवजन्मोत्सव सोळा दोन हजार चोवीस सोळा फेब्रुवारी दोन हजार चोवीस रोजी सायंकाळी विधीपूर्वक पद्धतीने प्रमुख मान्यवरांच्या हस्ते महाराजांची प्रतिष्ठापना करण्यात आली यावेळी श्री सद्गुरु बसवारुड महास्वामी मठाचे मठाधिपती श्री शिवपुत्र आप्पाजी यांच्या प्रमुख उपस्थितीत विधीपूर्वक पूजा करून श्री छत्रपती शिवाजी महाराजांची आरती करण्यात आली उपस्थित पदाधिकाऱ्यांना आप्पाजींचे मार्गदर्शन लाभले तसेच निलम मधील प्रसिद्ध व्यापारी हिरालाल चन्नापट्टण यांचीही प्रमुख उपस्थिती लाभली कार्यक्रम प्रसंगी मंडळाचे संस्थापक आनंद मुसळे यांनी शॉल व श्रीफळ देऊन अप्पाजींचे सत्कार केले मंडळाचे अध्यक्ष सुरज शितोळे उपाध्यक्ष सागर जाधव सई आनल दास कार्याध्यक्ष अविनाश कुडक्याल रेवण कोळी व्यंकटेश द्यावरकोंडा युवराज मुळी सुनील जाधव ओमकार राऊत यादी कार्यक्रमासाठी परिश्रम घेतले अभित्रेवतुं ओम शांति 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 ही नमस्तु गुरु सिद्धारों नमस्कार करतो तसेत गुरु परंपराएं पिन सर्व सदगुरु चरनांचा नतमस्तक होन देश उद्धारक इंद्रवी स्वराज समस्थापक कस्मे ले श्री छत्रपती शिवाजी महाराजांना अनंत दन्वत कोटी नमस्कार करून मार्गदर्शन करावं म्हटले आपल्याला ह्या कार्यक्रमासाठी बोलावलेले आनंद मुचे दादा आणि विभूते मला सगळ्यांना मी धन्यवाद अर्पण करतो चाणक नीति मधे एक श्लोक है मटला मन्द, गया कि शस्त्रे न रक्षित राष्ट्र शास्त्र चिंता प्रवर्तते जो देश शस्त्र से रक्षित किया गया हो उसी देश में शास्त्र के चिंतन मंथन हम कर सकते हैं जब तक देश सुरक्षित नहीं है तब तक हम उस देश में प्रगति और शास्त्र का अभ्यास नहीं कर सकते इसीलिए शस्त्र और शास्त्र दोनों भी जरूरी है शस्त्र के बिना शास्त्र नहीं है और शास्त्र के बिना शस्त्र नहीं है इन दोनों का हमें अवगत करना है हमको देश भी बचाना है और हमको धर्म शास्त्र भी बचाना है ये दोनों बचाना हमारा कर्तव्य है इस कर्तव्य में हम सब चलेंगे और महाराज जी का जो आदेश है जो उनका आचरण है उसका पालन और पोषण करना यह हमारा कर्तव्य है हम इस कार्यक्रम में हम सब मिलके एक संकल्प करेंगे कि जो महाराज जी का जीवन था उस जीवन का हम सब लोग अनुगामी यानि वो जिस मार्ग पे चले जिस धर्म पे चले उस धर्म का अनुपालन अनुशासन यह हम सब मिलके करेंगे यह बात बताते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ